M1 पैसिफिक मोटरवे पर सैकड़ों कारें रुक जाती हैं। उनकी यात्रा सड़क पर बिखरे हुए खतरनाक धातु के टुकड़ों से अचानक समाप्त हो जाती है। ड्राइवर अपनी गाड़ियों के बगल में खड़े होकर टायरों का निरीक्षण कर रहे हैं और चिंतित निगाहों से एक दूसरे को देख रहे हैं। हवा निराशा और अनिश्चितता से भरी हुई है। कार्यालय में अच्छी रोशनी है, माहौल तनावपूर्ण है। सीईओ कहते हैं, मैं माफी मांगता हूं और घटना की जांच करने का वादा करता हूं। राज्य के हाईवे पेट्रोल कमांडर हॉवर्ड कॉलिंस चुंबकीय उपकरणों से धातु निकालने की प्रक्रिया की जांच कर रहे हैं।